हेलो दोस्तों, अगर आपके मोबाइल पर किसी से बात करने पर आवाज़ कम आती है, बैठ गया है या स्लो आवाज़ आती है, कुछ समझ में नहीं आता है, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए। विदाउट स्किप इस वीडियो को पूरा देखें, आप इसे घर पर ही इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं वीडियो में हमने दिखा रहे हैं वहाँ पर जो डस्ट है, आपका एयर स्पीकर में बहुत सारे डस्ट है जिसके कारण आपका आवाज़ बैठ गया है। तो इसे किसी ब्रश की मदद से पहले इसको पूरी तरीके से क्लीन करेंगे। और अगर दोस्तों अगर आपके घर में अगर बाइक है तो ये ब्रश आप बाइक से खोल के उस पर पेट्रोल जो रहता है, पेट्रोल में उसको डाल लें, फिर पेट्रोल से साफ़ करने पर बहुत जल्दी साफ़ हो जाता है। तो इस प्रकार से आप साफ़ कीजिए, पूरी तरीके से उसको क्लीन करना है। और दोस्तों अगर देख सकते हैं ये क्लीन हो चुका है, तब पर भी इसमें भी डस्ट है, तो एक सुई की मदद से आप इसके जितने भी डस्ट है इसको बाहर निकालेंगे। देखिए दोस्तों, हमने भी सुई की मदद से इसको बाहर निकाल रहे हैं। देखिए दोस्तों कितना डस्ट उसमें पड़ा हुआ है जिसके कारण आवाज़ बहुत बैठ गया है। देखिए दोस्तों ये कितना डस्ट है। अब इससे फिर ब्रश से इसको साफ करेंगे, बिल्कुल अच्छे से इसकी क्लीन करेंगे और ये 100% आपका काम कर जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों ये साफ हो चुका है। अगर इस चीज़ से आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए।